सबसे पहले तो आप अपने सिंक को बिल्कुल खाली कीजिए, चाहे आप इसे हाथों से करें या फिर ग्लास से या कुछ और, जैसे भी आपको अच्छा लगे, लेकिन इसको पूरा खाली कर लें। सिंक के खाली होने के बाद आपको लेना है 1 ग्लास विनेगर। अगर आपके पास विनेगर नहीं है तो आप इसमें नींबू का रस भी डाल सकते हैं। तो हमने यहाँ पे लिया है 1 ग्लास विनेगर। इसके बाद आपको लेना है इनो, लगभग 2 से 3 पैकेट। फ्रेंड्स, अगर आपको इनो महंगा लगे तो हमारे पास इससे सस्ता इलाज भी है। आप इनो की जगह मीठा सोडा भी ले सकते हैं या फिर आप इन दोनों को मिक्स भी कर सकते हैं। हमने यहाँ पर 1 पैकेट इनो और लगभग 2 से 3 चम्मच मीठा सोडा लिया है। अब आप इस मीठे सोडे और इनो को अपने सिंक में डाल दीजिए। को डालना है विनेगर। ये दोनों चीजें डालने के बाद अभी आपको कुछ भी नहीं करना है, इसे आप बिल्कुल ऐसे ही छोड़ दीजिए लगभग 2 घंटे तक। फ्रेंड्स, अगर आप इसे रात को डालकर छोड़ सकते हैं तो बहुत ही ज्यादा बढ़िया रहेगा, और अगर रात को नहीं कर सकते तो इसे 2 घंटे तक तो रखना ही है।